Hello students, so we are back again with chapter 7, permutations and combinations. In the previous classes we have studied permutations, so today we will be studying combinations. What will we be studying? We will be studying combinations. So as I have told you earlier, what is combination? Basically, when you are supposed to choose or you are asked to select a team or a committee, you will be using combinations. Okay. The representation or symbol for combinations is C. So out of n things, if R things are to be chosen, represented by NCR. If you remember, in permutation we used to write NPR. Okay. And the formula here is N factorial upon N minus R factorial multiplied by R factorial. Correct. As you all must be remembering, sabko yaad hoga. This is NPR. ये NPR होता है, ठीक है? What we will be doing? We'll be basically writing NCR as NPR upon R factorial. ठीक है? If we want to write 15C6, it is N factorial upon R factorial multiplied by N minus R. 15 minus 6 is 9 factorial. याद रखने के लिए हम पता है क्या कह सकते हैं, ऊपर वाले का फैक्टोरियल नीचे वाले का फैक्टोरियल मल्टीप्लाइड बाय इनका डिफरेंस फैक्टोरियल, ऊपर वाले का फैक्टोरियल नीचे वाले का फैक्टोरियल मल्टीप्लाइड बाय इनके डिफरेंस फैक्टोरियल, ठीक है? सो दिस इज व्हाट द बेसिक रिलेशन बिटवीन परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन इज. नाउ देयर आर सर्टेन प्रॉपर्टीज ऑफ कॉम्बिनेशंस व्हिच वी विल बी यूजिंग. Certain properties. ठीक है. Before that, एक चीज जो मैं add करना चाहूंगा वो ये कि again the value of R will be less than equal to N. ठीक है ना? Out of 10 things you can at most choose or select 10 things. आप 10 में से 11 या 12 चीजें select नहीं कर सकते. ठीक है? So we will be now studying properties of combinations one by one. So the first property, okay, we're talking about NCN minus R. देखते क्या होता है? ऊपर वाले का factorial, नीचे वाले का factorial. Into इनका डिफरेंस n माइनस आर इज आर फैक्टोरियल. एंड इफ यू रिमेंबर भाई, ये तो एनसीआर के बराबर होता है. सो इट इज बेसिकली इक्वल टू एनसीआर. ठीक. सो द फर्स्ट प्रॉपर्टी इज एनसीएन माइनस आर इज इक्वल टू एनसीआर होता है. We have just now studied 15C6 क्या होता है, करेक्ट है ना? 15C6. अब हम 15C9 देखें कितना होता है. ये हो गया ऊपर वाले का फैक्टोरियल, नीचे वाले का फैक्टोरियल, इनटू इनका डिफरेंस 6 फैक्टोरियल. एंड इफ आई एम नॉट रॉन्ग, ये दोनों सेम होंगे, दे आर सेम. So, इसका मतलब 15C6 NCR इज इक्वल्स टू एन सी
एन माइनस आर मतलब 9 के बराबर होता है. दिस इज द फर्स्ट प्रॉपर्टी विच वी कैन सी ऑफ कॉम्बिनेशन. ठीक है, द सेकेंड प्रॉपर्टी सेज इफ एन सी एक्स इज इक्वल्स टू एन सी वाई. अगर एन सी एक्स एन सी वाई के बराबर हो तो इट मीन्स टू थिंग्स. ए, ईदर एक्स विल बी इक्वल टू वाई, और बी, एक्स प्लस वाई की वैल्यू एन के बराबर होगी. यू यूज ऊपर वाली प्रॉपर्टी, वी कैन गेट दिस करेक्ट. सो लेट अस नाउ टेक वन एग्जाम्पल ऑफ दिस पर्टिकुलर थिंग. तो हम क्या करें, सिन गिवन है इन द एग्जाम्पल 18 सी आर इज इक्वल्स टू 18 सी आर प्लस 2. सो हमसे पूछा है आर की वैल्यू बता दो. करेक्ट, सिंस एन सी एक्स इज इक्वल्स टू एन सी वाई ये सेम है, तो ये दोनों भी सेम होने चाहिए. ऐसा हो सकता है, इसीलिए हमने लिखा है इफ एन सी एक्स इज इक्वल्स टू एन सी वाई, या तो x इज इक्वल्स टू वाई होगा, r इज इक्वल्स टू आर प्लस टू. वी ऑल नो ऐसा हो ही नहीं सकता. सो हम क्या कर रहे हैं, दूसरी वाली प्रॉपर्टी x प्लस वाई. इफ 18 सी एक्स इज इक्वल्स टू 18 सी वाई, सो x प्लस वाई इज इक्वल्स टू n के बराबर हो गया. 2r इज इक्वल्स टू 16 एंड वैल्यू ऑफ r इज 8. ठीक है, दिस इज हाउ वी कैन सॉल्व. Done. So the next property is NCR plus NCR minus 1 is always equals to N plus 1 CR. This is a property which we will be using, and we will be actually writing the proof of this particular property before commencing the example of this particular property. So let us go for LHS. We have the proof of this. What is NCR? N factorial upon N minus R factorial into R factorial. मेरी भाषा में ऊपर वाले का factorial, नीचे वाले का factorial into difference plus N factorial upon r minus 1 factorial into n minus r plus 1 factorial. Correct. There are few observations which we can have. The first one is, see this and this. Inme ek ka difference hoga. And what about these two? Inme bhi ek ka difference hoga. To hum inme se badi value ko choti value ke factorial ki form mein likh lenge. So it will be n factorial upon n minus r factorial into में हो गया जी r into r minus 1 factorial. As we can say, r factorial can be written as r into r minus 1 factorial. Similarly, n minus r plus 1 factorial, n minus r plus 1 factorial can be written as n minus r plus 1 into n minus r. ठीक है, done. Now this value and this value is common. ठीक है, सो विल टेक कॉमन एन फैक्टोरियल अपॉन एन माइनस आर फैक्टोरियल इन टू आर माइनस वन फैक्टोरियल ले लिया कॉमन. व्हाट इज लेफ्ट, वन अपॉन आर प्लस वन अपॉन एन माइनस आर प्लस वन. आई थिंक ऑल ऑफ यू कैन टेक द एलसीएम, सो इट्स वेरी इजी फॉर अस. ठीक है, n माइनस आर फैक्टोरियल इंटू आर माइनस वन फैक्टोरियल, बाई टेकिंग एलसीएम वी गेट n माइनस आर प्लस वन
प्लस आर अपॉन आर इंटू एन माइनस आर प्लस वन, ठीक है, आर से आर कैंसिल हो गया। वॉट वी विल डू नाउ, वी विल राइट देम इन दिस फॉर्म, ये हो गया एन प्लस वन इंटू एन फैक्टोरियल इन द न्यूमरेटर एंड इन द डिनोमिनेटर इट विल बी एन माइनस आर प्लस वन मल्टीप्लाइड बाई एन माइनस आर फैक्टोरियल, एक चीज हो गई है। और दूसरी चीज क्या हो गई, आर इंटू आर माइनस वन फैक्टोरियल, ठीक है, इसी प्रॉपर्टी से कि n फैक्टोरियल n इंटू एन माइनस वन फैक्टोरियल होता है, तो n इंटू एन माइनस वन फैक्टोरियल क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा r फैक्टोरियल, ये n इंटू एन माइनस वन फैक्टोरियल, या n प्लस वन इंटू एन फैक्टोरियल, ये हो जाएगा n माइनस आर प्लस वन फैक्टोरियल, और न्यूमरेटर हो जाएगा n प्लस वन फैक्टोरियल। रीअरेंज कर लेते हैं इसको एक बार, है ना जी। सो व्हाट इट बिकम्स, इट बिकम्स n प्लस वन फैक्टोरियल अपॉन r फैक्टोरियल इंटू एन प्लस वन माइनस आर फैक्टोरियल। एंड एज पर द डेफिनेशन ऑफ कॉम्बिनेशंस जो अपन ने पढ़ा था, न्यूमरेटर का फैक्टोरियल अपॉन डिनोमिनेटर का फैक्टोरियल इनटू इनका डिफरेंस फैक्टोरियल, सो इट बिकम्स एन प्लस वन सी आर। सो दिस इज हाउ यू कैन प्रूव दैट एन सी आर प्लस एन सी आर माइनस वन एन प्लस वन सी आर के बराबर होता है। सो लेट अस टेक वन एग्जाम्पल रिलेटेड टू दिस। इफ वी से 12C3 प्लस 2 इंटू 12C4 प्लस 12C5 इज इक्वल्स टू 14CX, सो वैल्यू ऑफ एक्स इज, सो वी विल राइट इट एज 12C3 प्लस 12C4, दो बार लिख रहा है 12C4, सो इट विल बी 12C4 प्लस 12C4 प्लस 12C5, ठीक है, इट विल बी इक्वल टू 14CX। नाउ लुक एट दिस, NCR प्लस NCR माइनस 1, ठीक है, न्यूमरेटर सेम है ऐसा मानते हैं, डिनोमिनेटर में एक का डिफरेंस है तो ये हो जाएगा n प्लस वन सी आर। सिमिलरली इन दोनों को देखें, NCR प्लस NCR माइनस 1 ये हो जाएगा n प्लस वन सी आर, करेक्ट, ये 14CX के बराबर हो गया। नाउ लुक एट दिस, NCR प्लस NCR माइनस 1 ये हो गया n प्लस वन सी आर इज इक्वल्स टू 14CX। नाउ वी हैव स्टडीड द प्रॉपर्टी, कौन सी वाली, NCX is equals to NCY वाली, करेक्ट है ना। उस प्रॉपर्टी में क्या था, या तो X is equals to Y होगा या X plus Y की वैल्यू N के बराबर होगी। सो X की वैल्यू या तो आ गई 5 या तो X की वैल्यू आ गई 9, ठीक है। दिस इज हाउ वी विल बी सॉल्विंग द क्वेश्चंस by using these properties of combinations. So I have just given you a brief overview of what combination is. In the next class, I'll be telling you the practical applications also. Till then, revise these topics, stay home, stay safe, have a good day. God bless you all.